बारिश हुई है तो बहुत स्वीट। गाइस ये देखिए सड़कों में इतना ज़्यादा पानी भी आ गया और यहाँ इतना स्वीट वेदर हुआ है, इतना क्यूट सा, क्योंकि बारिश हुई है तो उसकी वजह से इतना स्वीट हो गया। ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और बहुत अच्छा लग रहा है।